What is this एडवांस्ड राइटिंग स्किल? एडवांस मीन्स कि ऑलरेडी आपको थोड़ा पता हो, थोड़े से नॉलेज हो, और राइटिंग के बारे में कैसे लिखा जाता है. सो इन दिस फाइनल ब्लॉक वील बी टॉकिंग अबाउट दिस. एंड सो दिस इज VLI ब्लॉक 5 एंड यूनिट 16, राइटिंग प्रपोजल्स एंड राइटिंग रिपोर्ट्स. हाउ टू राइट अ रिपोर्ट एंड हाउ टू राइट अ प्रपोजल. So this is I'm just starting with the 17-1 so that you can understand the basics and you should not have any kind of confusion here. So उसमें questionnaire method भी है and you should all know because you are going to write questions related to this. So this is about how to what is the objective and the introduction, the questionnaire method, its definition, and questionnaire construction. आपको कैसे करनी है, कितने टाइप के क्वेश्चनियर्स होते हैं, टाइप ऑफ क्वेश्चन, यूज ऑफ स्केल्स, ये भी मैं आपको बताऊंगी कि व्हाट इज यूज ऑफ स्केल्स एंड हाउ टू डू इट, एंड इट इज अ पार्ट ऑफ योर सिलेबस. गो थ्रू दिस अलॉन्ग विद द रेफरेंसेज. सो दिस इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ योर क्वेश्चनियर मेथड. एंड आफ्टर रीडिंग दिस यू विल अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ क्वेश्चनियर, स्टेट द मेथड्स ऑफ इट्स कंस्ट्रक्शन, लर्न द टेक्निक ऑफ प्रिपेयरिंग एंड प्रेजेंटिंग द क्वेश्चनियर एंड द प्रिकॉशंस टू बी टेकन. ऑल राइट, इसमें एडवांटेजेस क्या है, लिमिटेशंस क्या है क्वेश्चनियर मेथड की, एंड किस तरीके से ये किया जाता है, दैट आल्सो वुड बी डिस्कस्ड. सो इन द फील्ड ऑफ लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस, क्योंकि आप सब लोगों ने एडमिशन लिया है BLI कोर्स में ऑफ द लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस, सर्वे रिसर्च इज हैविली यूज इन एक्सप्लोरिंग द यूजर इंफॉर्मेशन नीड एंड यूज पैटर्न. सर्वे रिसर्च क्या होता है, anybody know about this survey research? When you research, when you find out something, try to find out something, you need to do survey. Survey तो आपको सबको पता होगा, जैसे door to door survey भी होता है, through mails भी survey होता है, through questionnaire, face to face भी survey होता है, and even through writing questionnaire and circulating it also to get a particular idea and feelings and feedback of the others. So this is used in exploring the user information needs and use patterns in order to strengthen the information resources and services in the libraries. The researchers, जैसे आप लोग हैं अभी, आप लोग you will also do the research. So suppose you are the researcher, so what you will do, you will conduct surveys. So these library surveys are attempted to gather data. Why? Because when we do surveys, we gather the information in the form of data for investigations and to know the characteristics of users and their needs. इसीलिए हम लोग सर्वे करते हैं कि कौन सी चीज अच्छी है, खराब है, उनके क्या फीडबैक हैं और उनके क्या आउटपुट हैं. सो इन सर्वे रिसर्च ये क्वेश्चन आ जाता है और इसके लिए आप अच्छे से प्रिपेयर कर लें, इवन फॉर शॉर्ट नोट और इवन फॉर अ longer note. And I also request that please do see the previous year's question papers to have an idea. So in survey research, the data is gathered by using three types of methods, जिसमें observation है, यानी कि आप observe करते हैं, or through the interview, and or what you can do. So either through the observation or through the interview and questionnaire. So this is the questionnaire method and why it is so important in the library information science field, that in order to strengthen an information resources and services in the libraries. जैसे सब लोगों ने अपनी एडमिशन लिया है and the researchers, जैसे कि आप लोग you will be also be doing research, so they could conduct the surveys. So these library surveys are attempted to gather data. मान लीजिए आप लाइब्रेरी में काम कर रहे हैं and you want to do research on how the library services are working. Whether the faculty or the students, teachers are satisfied or not through your library services, so you will conduct a survey.
सर्वे से क्या होगा, यू विल गेट द डेटा फॉर इन्वेस्टिगेशन एंड टू नो द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ यूजर्स एंड देयर नीड्स. ऑल राइट, सो इन सर्वे रिसर्च द डेटा इज गैदर्ड बाय यूजिंग थ्री टाइप्स ऑफ मेथड्स. तो थ्री टाइप्स ऑफ मेथड्स क्या है? द मेथड्स आर ऑब्जर्वेशन, लाइक यू ऑब्जर्व समथिंग, आप किसी चीज को ध्यान से देखते हैं एंड देन यू गिव योर कंक्लूजन थ्रू द इंटरव्यू. जैसे कि आप किसी स्टूडेंट या फैकल्टी टीचर से पूछेंगे आपको लाइब्रेरी सर्विसेज सेटिस्फाइड है या नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, एंड व्हाट आर दैट द यूजर वॉन्ट्स एंड थ्रू द क्वेश्चनियर. सो दिस दीज आर द थ्री मेथड्स एंड हियर यू विल लर्न द टेक्निक ऑफ प्रिपेयरिंग क्वेश्चनियर्स, इट्स डिस्ट्रीब्यूशन, इट्स एडवांटेजेस, लिमिटेशंस एंड एमर्जिंग ट्रेंड्स. तो लिमिटेशंस क्या होंगी, कई बार अगर आप नेट से कर रहे हैं तो समटाइम नेट इज नॉट वर्किंग और समटाइम यू डू नॉट हैव मेल आईडीज, आई मीन लॉट ऑफ लिमिटेशंस कुड बी देयर. सो व्हाट आर द क्वेश्चनियर मेथड्स? सो दिस इज अ डेफिनेशन. क्वेश्चनियर इज एन इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट ऑफ डेटा कलेक्शन, क्योंकि डेटा कलेक्शन क्या है, यू वॉन्ट टू नो द फीडबैक, यू वॉन्ट टू नो व्हाट आर देयर व्यूज. So the researchers most commonly use this method for collecting data, right? ताकि पता चल सके what in what direction we have to move. So it is a set of written questions for respondents to answer. You might have seen through this method of surveying, like Government of India also conducts survey, and sometimes surveyors also visit our home. And they give us a questionnaire and then we have to write the answers of those questions. Like Jansankhya ka jo aata hai, usme bhi aapne dekha hoga. So different kind of questionnaires there. So what is the questionnaire? If a question comes, a short question comes on what is the questionnaire and what is the questionnaire method, so you can write this answer. So it's a set of written questions for respondents to answer. These answers become primary data for investigation. And you can also quote in this, that according to Krishna Kumar, a question is a written document listing a series of questions pertaining to the problem under study. Under study ka matlab kya hai? Ki jo problem lekar aapne questionnaire method start kiya hai, survey method start kiya hai, uska answer janne ke liye hame ye method use karna hota hai. To which the investigator requires the answers. All right. और उसमें क्वेश्चनियर कंस्ट्रक्शन आप कैसे करेंगे, क्वेश्चनियर कैसे बनाएंगे? जब आप क्वेश्चनियर प्रिपेयर करेंगे तो यू नीड टू बी वेरी कॉशियस व्हाट यू आर गोइंग टू राइट एंड सो दैट यू कैन रिसीव द एक्यूरेट आंसर. ओके, बिकॉज अनलेस एंड अंटिल द रिसर्चर, मतलब कि आप लोग अगर सही क्वेश्चन नहीं लिखोगे तो सही आंसर आपको नहीं मिलेगा फॉर द survey. So the purpose of this type of data gathering technique is to obtain valid and reliable information. It is very, very, very important. If we are conducting a survey, we should get a reliable and valid information so that our investigation can go smoothly. That is why he or she needs to review the related literature before finalizing the content of the questionnaire. आप ऐसे ही क्वेश्चन नहीं बनाने हैं, उससे रिलेटेड आपको लिटरेचर, उससे रिलेटेड संबंधित जानकारी आपको पढ़नी पड़ेगी. एंड उसमें आप एक कवरिंग लेटर भी लगा सकते हो टू वैलिडेट द ऑथेंटिसिटी ऑफ योर रिसर्च. लाइक एग्जाम्पल के तौर पर, जितने भी रिसर्चर्स डेटा कलेक्शन के लिए सभी लोगों को मेल या क्वेश्चनर भेजते हैं, दे राइट अ कवरिंग लेटर फॉर द ऑथेंटिसिटी दैट आई एम द पर्सन हु वॉन्ट टू कंडक्ट अ सर्वे और रिसर्च इज बिलोंगिंग टू दिस यूनिवर्सिटी और दिस कॉलेज एंड दिस इज आई एम टेकिंग अ सर्वे फॉर ओनली एंड ओनली फॉर द कंडक्टिंग द रिसर्च. क्योंकि ऐसे तो हर कोई जानकारी आपको नहीं देगा, तो वहां के लेटर हेड पर सिग्नेचर के साथ ये क्वेश्चनर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है. So hence a covering letter requesting the respondent for cooperation should explain the purpose of the questionnaire. ये भी उनको साथ में लिखना होगा, नहीं तो responses नहीं आएंगी. Okay.
ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और उसके साथ ही मैं एक बार फिर से आपको ये मैंने शेयर कर दिया है, आपके कोर्स में भी ये है। तो क्यों डेटा हमें इकट्ठा करना होता है, क्या जरूरत है इसकी इकट्ठे करने की, और कितना इसकी लेंथ होनी चाहिए, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो क्या आपको क्वेश्चनियर कंस्ट्रक्शन करने के लिए क्या स्टेप्स हैं, पहले तो आप ये जानिए कि व्हाट आर द डिफरेंट स्टेप्स, बिकॉज व्हेन यू राइट शॉर्ट नोट और मे बी अ लेंथी क्वेश्चन आंसर टू दिस क्वेश्चन, यू नीड टू राइट स्टेप्स टू बी फॉलोड इन क्वेश्चनियर कंस्ट्रक्शन एंड राइटिंग द रिपोर्ट। तो उसमें क्या आएगा, डिटरमाइनिंग द स्कोप ऑफ द क्वेश्चनियर नंबर वन, नंबर टू डिसाइडिंग द टाइप ऑफ क्वेश्चन, उसमें दो तरह के क्वेश्चंस होते हैं, क्लोज एंडेड और ओपन एंडेड क्वेश्चंस, दैट विल आल्सो आई एक्सप्लेन टू यू। देन थर्ड इज प्रिपेयरिंग द ड्राफ्ट क्वेश्चन, फोर्थ प्रेजेंटिंग द क्वेश्चनियर विद द सैंपल पॉपुलेशन। सो आवर फिफ्थ पॉइंट इज रिवाइजिंग द क्वेश्चनियर अकॉर्डिंग टू सजेशंस रिसीव्ड। सिक्स्थ पॉइंट डिस्ट्रीब्यूटिंग द क्वेश्चनियर टू द एक्चुअल सैंपल। And seventh is sending reminders to the population under study. And eighth is receiving the responses. क्योंकि जब आपने क्वेश्चनियर भेजे हैं तो उनके responses आपको मिलेंगे. Then analyzing and interpreting the data received. मतलब क्या हुआ? Analyze करना, यानी कि उसका निरीक्षण करना and interpret करना जो हमें data मिला है. उस data में आप कितने भी क्वेश्चन डाल सकते हैं, तो इसीलिए लेंथ ऑफ द क्वेश्चनर क्या होगा, ऐसे कोई प्रॉपर लेंथ नहीं है इसके अंदर फॉर अ स्टैंडर्ड क्वेश्चनर, लेकिन देर इज अ ब्रीफ दैट इफ द क्वेश्चन इज टू लॉन्ग इट्स रिस्पॉन्स रेट ड्रॉप। आपने देखा होगा जब इफ अ क्वेश्चनर इज सर्कुलेटेड टू यू फॉर एनी सर्वे और समथिंग, If it is very long, we people drop our interest and we do not respond. So it should not be too lengthy, and the response rate should be accordingly to the clientele. The length of the questionnaire must definitely take into consideration the cost and willingness. Cost में मतलब अगर आपने post किया है तो बहुत heavy ना हो जाए या बहुत ज्यादा data ना लगे, and then विलिंगनेस क्या होगा, जो टारगेट पॉपुलेशन है, यानी कि टारगेट पॉपुलेशन मीन्स जिनके लिए हमने क्वेश्चन प्रिपेयर किया है, विल दे बी एबल टू आंसर दोस क्वेश्चंस। सो दिस थिंग वी हैव टू कीप इन आवर माइंड। हेंस अ जनरल सेक्शन स्टेटमेंट अबाउट द लेंथ ऑफ क्वेश्चनियर कैन नॉट बी मेड। अगर ये टिक्का या फॉल्स क्वेश्चनियर का टाइप से आपको आता है, तो यू शुड नो दैट लेंथ ऑफ द क्वेश्चनियर इज not as such prescribed. So question is not simply listing of relevant questions on a subject, or as a researcher you must know what is the objective of the research. Okay, why you want to conduct the survey, you should know, and accordingly the question should be prepared. Now what are the principles to be followed in the questionnaire, kya hame dhyan rakhna hai, it should be self एक्सप्लेनेटरी। ऐसे क्वेश्चन ना हो कि आप उनको समझ ही ना पाए, बिल्कुल सिंपल होना चाहिए, रेलिवेंट होने चाहिए, एंड लेस नंबर ऑफ क्वेश्चन इज द क्वेश्चनियर हेल्प इन रिसीविंग हाई रिस्पॉन्स रेट, ये ध्यान रखिएगा। एंड अट्रैक्टिव लेआउट ऑफ क्वेश्चन इज ऑल्सो नेसेसरी। प्रॉपर इंस्ट्रक्शन भी उसमें आप लिख दें कि हाउ द रिस्पॉन्डेंट्स हैव टू फिल अप द क्वेश्चनियर। ऑलराइट, ये सब चीजें आपको देखनी है कैसे आप इसको प्रिपेयर करोगे। देन इट कम्स सम सर्च चेक एक्सरसाइजेस आर देयर इन योर सिलेबस, यू मस्ट डू दो सेल्फ चेक एक्सरसाइजेस, एंड देन व्हाट इज इफ यू से व्हाट इज व्हाट आर द टाइप्स ऑफ क्वेश्चनियर। सो इट कैन बी कैरेक्टराइज्ड और डिफाइंड एज मेल क्वेश्चनियर, जो मेल करते हैं, ग्रुप administered questionnaire, या फिर personal contact questionnaire. So three types are there. One is mail questionnaire, second is group administered questionnaire, and third is personal contact questionnaire. Now I was talking about what is open-ended and what is closed-ended questions. So पहले हम क्या करते हैं कि three types इसमें करते हैं postal questionnaire में,
जैसे कैटेगराइज क्वेश्चन मेल्ड है, ग्रुप एडमिनिस्टर्ड है, पर्सनल कॉन्टेक्ट, ये चीजें आपको याद रखनी है। और इसके बाद अगर हम टाइप ऑफ क्वेश्चंस में आते हैं, तो टाइप ऑफ क्वेश्चंस में क्वेश्चनेयर जो है वो सर्वे रिसर्च, व्हाट इज सर्वे रिसर्च, सो देयर इज नो एनिमिटी ऑन दिस, मतलब कुछ ऐसा आपको ये नहीं लगेगा कि इस टाइप का ही हमें करना है, बिकॉज ईच टाइप हैज इट्स ओन एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। ओके, तो ओपन एंडेड क्वेश्चन में क्या होगा, ओपन एंडेड क्वेश्चन गिव लिबर्टी टू द रिस्पॉन्डेंट विच इज नॉट एंड, इट मीन्स दैट इट गिव लिबर्टी टू द रिस्पॉन्डेंट, जो क्लाइंट आपके हैं जिनसे आपने क्वेश्चन के रिस्पॉन्सेज मांगे हैं, टू एक्सप्रेस देयर व्यूज। ओपन एंडेड क्वेश्चन की एडवांटेजेस क्या है, अन एंटिसिपेटेड आंसर्स, यानी कि जिनको आपने नहीं सोचा कि आंसर होंगे वो आंसर्स भी वहां से आपको रेस्पॉन्डेंट से मिल सकते हैं। रिसर्चर्स कैन गेट द रियल व्यू ऑफ द रेस्पॉन्डेंट्स। ओके, थर्ड पॉइंट, रेस्पॉन्डेंट्स कैन गिव देयर व्यूज इन देयर ओन लैंग्वेज। एंड फोर्थ पॉइंट, आंसर्स रिवील द लॉजिक ऑफ द रेस्पॉन्डेंट, तो वो क्लियर होगा जो ओपन एंडेड होगा। लेकिन उसके डिसएडवांटेजेस क्या है, जिनसे आपने रिस्पॉन्स मांगा है वो कैन बी वेग, इरेलेवेंट भी हो सकते हैं, नॉट टू द पॉइंट। जैसे अगर आप लोगों ने कोई भी वेबिनार अटेंड किया होगा, वो फीडबैक लिंक होता है, फीडबैक लिंक, राइट, उसमें दे आस्क फॉर योर यू नो इन द एंड ऑफ इट दे आस्क योर रिस्पॉन्स एंड इट इज ओपन एंडेड क्वेश्चन, सो यू कुड राइट एनीथिंग ऑन दिस, so it could be vague also, irrelevant and not to the point also, or it could be relevant also, so it all depends. Now the second disadvantage is many interpretations of the same question may not lead to valuable analysis. Yahan tak sabko samajh mein aaya? Yes ma'am. Then next point is respondent more time to answer, क्योंकि ओपन एंडेड क्वेश्चन है, आपको खाली टिक तो नहीं करना, ए बी सी कोई दिए हुए हैं, देन यू जस्ट टू हैव टू टिक इट, एंड मोर स्पेस इज ऑल्सो रिक्वायर्ड, बिकॉज फ्यू पीपल राइट वेरी लॉजिकल एंड वेरी लिमिटेड वर्ड्स, अदर्स यूज लॉट ऑफ स्पेस एंड राइट वेरी वेरी लेंथी आंसर। ओके, जैसे कि क्वेश्चन पेपर इज गिवन टू यू एंड फ्यू राइट इन शॉर्ट नोट ओनली लॉजिकल एंड शॉर्ट क्रिस्प आंसर, अदर्स राइट too lengthy illogical answer, same way. Then iske alawa kya hai, respondents may use different terms for the same concept, jaise LIS, library and information science, library science, ye same hi cheeze hain lekin different terms the respondent can use. The responses of open ended questions are difficult to analyze but not impossible. क्लोज एंडेड का क्लोज एंडेड जो क्वेश्चंस हैं वो सुटेबल रहते हैं फॉर लार्ज स्केल सर्वेस। क्लोज एंडेड, अगर शॉर्ट क्वेश्चन आता है, यू शुड नो दैट क्लोज एंडेड क्वेश्चनेयर्स आर बेस्ट सुटेड फॉर लार्ज स्केल सर्वेस, दे आर इजियर एंड क्विकर फॉर द रिस्पॉन्डेंट्स एज वेल एज फॉर द रिसर्चर्स। तो ये कुछ क्लोज एंडेड और ओपन एंडेड क्वेश्चंस में मे बी अ क्वेश्चन कैन कम, सो यू कैन राइट जस्ट अ शॉर्ट नोट ऑन दिस, व्हाट इज लॉन्ग ओपन एंडेड एंड व्हाट इज क्लोज एंडेड एंड व्हाट आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ दिस। ऑलराइट, उसके बाद उसमें कुछ एग्जांपल भी आपके उसमें मिल जाएंगे, आपको वो एग्जांपल्स आप कर लेना, सो दैट यू शुड नॉट हैव एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम। And after this, there is a framing of questions. कि questions frame कैसे करने हैं, alright? कैसे आप questions को frame करेंगे? Frame मतलब कैसे बनाएंगे? So before framing the questionnaire, the people who, the person or the researchers who want to get the respondent from the answers to review on some particular area. So what type of question is to be asked? In this, you can also quote the definition of flower 1987. So he suggested that four questions can be addressed before finalizing a question in the questionnaire. So what is the first one? Is this a question that can be asked
एग्जैक्टली द वे इट इज रिटन, जिसे सिर्फ हाँ या ना का जवाब है, राइट? या फिर इज दिस अ क्वेश्चन दैट विल मीन द सेम थिंग टू एवरीवन? बिकॉज इफ आई आस्क समथिंग फ्रॉम शुभम एंड इफ आई आस्क समथिंग फ्रॉम गीता और मे बी सम अदर पर्सन, दे माइट गिव अ डिफरेंट रिस्पॉन्स टू माई क्वेश्चन. सो आई हैव टू मेक इट श्योर वेदर द दिस क्वेश्चन दैट आई एम गोइंग टू आस्क will mean the same thing to everyone or not. Now third point is this a question that people can answer? And the fourth one, is this a question that people will be willing to answer given the data collection procedure? So ye sab cheeze dhyan mein rakhni hai when we prepare a questionnaire. Then terminology and jargon. Terminology, terms and jargon play a very important role in obtaining relevant responses. Researcher who is immersed in the subject sometimes forget the large population, limited knowledge to understand the terms. So jo bhi term ya terminology aap use kar rahe hain, you should be very careful. For example, questions on frequency of use, visit to the library. Jaise agar maan lijiye aap library mein job kar rahe hain and then you want to conduct a survey, so you can write the frequency of use or visit to the library, and should not use a term like frequently, often and occasionally. आपको confuse नहीं करना है अपने जिनको अपने questions दिया हुआ है, तो आपको सही term और terminology का use करना है, okay? Then उसके अलावा जब आप draft करते हैं close-ended questions को, researchers has to decide the inclusion of negative answers. जैसे कि नेगेटिव आंसर्स का हो गया, जैसे लाइक नॉट श्योर, नॉट एट ऑल और डू नॉट नो, तो ये नेगेटिव आंसर्स हो गए. तो इसका भी रिसर्चर्स को ध्यान रखना है. एंड देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट द टारगेट पॉपुलेशन फाइंड इट इजी टू जस्ट स्ट्राइक दीज चॉइस विदाउट ट्राइंग आउट अदर ऑप्शन. इस तरह हमें क्या करना है कि रिस्पॉन्डेंट वुड डेफिनेटली चूज सम अदर पॉइंट. Hence, it is advisable not to include negative options. आप negative options को अपने survey method में मत लीजिए, questionnaire method में मत लीजिए. Sensitive questions भी आपको avoid करने हैं. ये कोई ऐसे sensitive questions आप अपने method में ना पूछें जिससे कि confusion हो and the people do not respond. Framing of questions मतलब questions आपको बनाने कैसे हैं, like you get a question paper, ठीक है, जैसे एग्जाम में आपको questions मिलते हैं, आपको example के लिए मैं समझा रही हूँ, all right? Hello? Yes. हाँ. So, तो framing क्या होगा, जैसे questions आपको exam में मिलते हैं बनाने, आप देखते हो उनको तैयार किया जाता है, सो दैट यू नो एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड दोज क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन शुड गेट द एग्जैक्ट आंसर व्हाट द क्वेश्चन द वे द क्वेश्चनर हैज बीन प्रिपेयर्ड. ओके, सो इज दिस द क्वेश्चन दैट वी आर राइटिंग विल मीन द सेम थिंग टू एवरीवन और नॉट, द क्वेश्चन दैट पीपल कैन आंसर. Okay, is this the question that people willing to answer? Will they answer the question? Like if you are conducting a survey, whether the people to whom you are asking the question understand and give the exact answer to it or not. Samajh mein aaya? You got it? Hello? Yes, ma'am. I think it's very clear. Yes, ma'am. So, framing questionnaire वही है कि आप इस तरीके से क्वेश्चन को प्रेजेंट करें कि आपको जो जिसने उत्तर देना है वो उत्तर को ठीक से समझ, क्वेश्चन को ठीक से समझ पाए और उसके हिसाब से सभी के आंसर यस नो या एग्जैक्ट जो उनको चाहिए वो मिल जाए, ताकि सही तरीके से उसका निचोड़ निकाला जा सके जो सर्वे किया जा रहा है या क्वेश्चनियर जो दिया गया है उसके आंसर के लिए. सो दैट इज वाई द फ्रेमिंग ऑफ क्वेश्चन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, नाउ व्हाट शुड बी द सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चन आफ्टर दिस, व्हाट शुड बी द सीक्वेंस, किस तरीके से होना चाहिए सीक्वेंस, मतलब पहले ये, दूसरे नंबर पर ये, तीसरे नंबर पर ये. ओके, द क्वेश्चनियर इन द क्वेश्चनियर शुड बी अरेंज्ड
इन अ लॉजिकल सीक्वेंस. ऐसा नहीं है कि ए पार्ट देन सी पार्ट देन ई पार्ट देन एफ पार्ट. नो, इट शुड बी ए बी सी डी और 1 2 3 और 1.2.3 वट एवर, एंड इट शुड बी लॉजिकली अरेंज सो दैट द रिस्पॉन्डेंट शुड नॉट हैव एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम टू आंसर एंड टू अंडरस्टैंड इट. सो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट. एंड द क्वेश्चन ऑन द फर्स्ट टॉपिक, जो भी आपने टॉपिक चूज किया है, शुड क्रिएट द कंटेक्स्ट विद इन विच द रिस्पॉन्डेंट मूव टू द नेक्स्ट विदाउट मच हिंड्रेंस. लॉजिकली 1 2 3 4 इस तरीके से जाना चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, इफ द यूजर इन अ पर्टिकुलर सर्वे हैज आस्क्ड अबाउट द अवेयरनेस ऑफ लाइब्रेरी सर्विसेज, कि इस लाइब्रेरी में कौन कौन सी सर्विसेज दी जाती हैं या दी जानी चाहिए, इट शुड फॉलो विद द क्वेश्चन ऑन इम्प्रूवमेंट ऑफ सर्विसेज. जैसे मान लीजिए लाइब्रेरी में आपने बहुत सारी लाइब्रेरी विजिट की होंगी, वहां पे आपको सर्कुलेशन डेस्क पर भी कोई ना कोई बैठे मिलेगा आपको, एंड इन द एंट्री गेट ऑल्सो यूल फाइंड somebody. Somebody वुड बी इश्यू एंड रिटर्न, somebody वुड बी हेल्पिंग यू टू फाइंड टू लोकेट अ बुक, somebody वुड बी देयर ऑन द पीसी कंप्यूटर टू गिव यू द एग्जैक्ट रिजल्ट ऑफ वट एवर यू नीड टू डू. सो यू नो, इफ द सर्विसेज आर कंसर्न विद दिस, योर क्वेश्चन शुड बी वन वन बाय वन. सो बेसिकली क्या है इसमें, कि जितने भी आपने ओपन एंडेड क्वेश्चंस या क्लोज एंडेड क्वेश्चंस दिए हैं, दीज शुड बी लॉजिकली एंड प्रॉपरली अरेंज, एंड दिस द लॉजिक एंड प्रॉपरली ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द क्वेश्चनियर्स हेल्प टू गेट अ प्रॉपर आंसर. क्योंकि जब तक आपको आंसर नहीं मिलेगा प्रॉपर, आपका जो सर्वे मेथड है, जो रिसर्च मेथड है, जो क्वेश्चनियर मेथड है, वो फेल हो जाएगा. All right. After this, use of scales की मैं बात करूंगी, लेकिन उसके पहले मैं एक आपको थोड़ा सा और बता देती हूँ कि फॉर्मेट अगर लेआउट जैसे क्वेश्चन का और आपको क्लियर हो जाएगा, तो आप जो क्वेश्चन क्वेश्चनियर बना रहे हैं, फॉर्मेट ऑफ द क्वेश्चन एंड फिजिकल लेआउट ऑफ द क्वेश्चन शुड बी मेड अट्रैक्टिव, नीट एंड ईजी टू फॉलो. अट्रैक्टिव होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, ईजी टू फॉलो होना चाहिए. ओके, विद अ प्रॉपर कवरिंग लेटर, ये भी मैंने आपको बताया था, प्रॉपर कवरिंग लेटर के साथ कि क्यों आप कर रहे हैं, व्हाट इज योर ऑब्जेक्टिव टू डू इट, क्यों आप क्वेश्चन इकट्ठे करना चाह रहे हैं, एंड वेदर यू आर डूइंग इट थ्रू मेल और डिस्ट्रीब्यूटिंग पर्सनली, और उसके बाद आपका ऑब्जेक्टिव क्या है ये क्वेश्चन बनाने का. ठीक है, ये चीजें आपको बहुत जरूरी है कि आप इनको फॉलो करें. उसके साथ में आप जिस टाइप का आप बना रहे हैं वो वर्टिकल में बना रहे हैं, यानी कि 1 2 3 करके आंसर कर रहे हैं, या हॉरिजॉन्टल टाइप में बना रहे हैं, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. कि फॉर्मेट कौन सा आप ले रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चनर का फॉर्मेट है, वो भी चीजें आप ध्यान रखना जब आप क्वेश्चन अपना बनाओगे. तो उसके आपने देखे भी होंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको लगे कि क्या चीजें हैं, आपने बहुत सारे क्वेश्चनर्स देखे भी होंगे, उनको फिल भी किया होगा. So you know how to, you will come to know that this is exactly the same. So metric questions भी उसमें होते हैं, and then there are metric to follow, like methods हैं, frequently asked हैं, often हैं, sometimes, rarely, never. So these are the different metrics. यानी कि जैसे आपने देखा होगा, people ask whether you are satisfied, very satisfied, not at all satisfied, or things that you want to improve. उसमें 1 2 3 करके tick you have to put, right? So this is the मैट्रिक क्वेश्चन फॉर्मेट. इसके बाद आपका आ जाता है जो यूज ऑफ स्केल. स्केल्स क्या है, आप स्केल जैसे कि फुटा आपके घरों में भी है, आपने यूज किया होगा फुटा स्केल, यानी कि सेंटीमीटर्स है, इंचेस है, तो उसमें अलग अलग पार्ट्स बने होते हैं. आपको थोड़ा इजी अंडरस्टैंड हो जाएगा. दिस इज द सेम काइंड ऑफ स्केल वी आर टॉकिंग अबाउट. बट यहाँ पर स्केल का क्या मतलब है, द क्वेश्चन शुड बी डिजाइन इन सच ए मैनर कि जो आंसर्स आप दे रहे हैं दैट कुड बी इजीली एंड क्विकली एनालाइज. सम क्वेश्चंस नीड सिंपल कैलकुलेशन ऑफ नंबर एंड परसेंटेज, एंड समटाइम्स वी फाइंड इट डिफिकल्ट टू आंसर दोज क्वेश्चंस. सो एनालिसिस ऑफ रिस्पॉन्सेज टू ईच क्वेश्चन शुड बी डन ऑन द बेसिस ऑफ वेटेज एवरेज. क्या होगा, जैसे हम देते हैं कि 1 to 10 का स्केल है, तो 1 to 5 ये आपका इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है. अगर आप 10 मार्क्स देते हैं तो वो क्या, वेरी गुड.
सेवन मार्क्स गुड, देन उसके नीचे फाइव मार्क्स ओके, देन उसके नीचे नॉट सेटिस्फाइड, देन अगर टू दिया तो अनसेटिस्फाइड. सो दिस इज द स्केल. ये समझ में आ गया? इट नॉट डिफिकल्ट, समझ में आ गया? हाँ. सो रेटिंग स्केल क्या है? रेटिंग स्केल क्या है? मेजरिंग, जैसे नापते हैं, नापना. हम किसी चीज को वेट करके भी नापते हैं और स्केल के थ्रू. स्केल जब हम लाइब्रेरी साइंस के प्रोफेशन में और रिसर्च के अंदर वी यूज रेटिंग स्केल. सो रेटिंग स्केल के अगर शॉर्ट क्वेश्चन है तो यू कैन राइट रेटिंग स्केल इज अ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, नापने का, जांचने का, दैट रिक्वायर्स टू ऑब्जर्व द असाइंड रेटेड ऑब्जेक्ट इन कैटेगरीज और कंटिन्यू दैट हैविंग न्यूमरल असाइनमेंट्स टू देम. नंबर्स लिखे होंगे, उनके हिसाब से आपको सिर्फ मार्क करना है. लेकिन समटाइम्स क्या हो जाता है, दे लैक वैलिडिटी ड्यू टू देयर प्रोननेस टू कंटेंट और बायस एरर. मान लीजिए आपको कोई सर्वे के लिए स्केल में यूज किया है एंड यू हैव गिवन देम फोर एंड समटाइम अदर पर्सन हैज गिवन देम सेवन और द अदर पर्सन हैज गिवन देम टेन, तो कई बार बायस भी हो जाते हैं, यानी कि वो सही आंसर भी नहीं हो पाता मैनी टाइम्स. ये भी आपको ध्यान रखना है. तो रेटिंग स्केल कैन बी ऑफ सेवरल टाइप्स. टाइप्स में क्या आएंगे उसके अंदर, जैसे आप इसमें देख रहे हो स्क्रीन पे, एक्सेलेंट है, वेरी एडिक्वेट, एडिक्वेट, इनएडिक्वेट, पुअर. ये आपको अलग अलग कैटेगरीज दी हुई है और उसमें लिखा है दैट यू हैव टू पुट अ टिक मार्क in the appropriate column. So this is a scale because from excellent to the higher side it's going to the lower side, that is poor. Okay, and number of categories affect the dispersion of answer. Variation ho sakta hai scale ke andar, poor bhi ho sakta hai aur bada bhi ho sakta hai. So numbers can be used directly for the purpose of statistical analysis. Jaise ki dobara se dekhen to excellent 10 number ho gaya, वेरी एडिक्वेट 8 हो गया, एडिक्वेट 7 हो गया, इनएडिक्वेट आपका 4 हो गया एंड पुअर हो गया आपका 0 या 1. ओके, सो दिस वे. ये 3 पॉइंट स्केल का मैंने इसका लिया है, जैसे कि स्केल ये है आपका और वेट ये है, यानी कि आप कितनी इसको रेटिंग या वेटेज देते हैं. तो रेटिंग स्केल तो मेजरमेंट के लिए आपका हो गया कि आपने कैसे उसको वेटेज देना है. एंड इन द सेम वे जैसे आप करते हैं लेवल ऑफ डिफिकल्टी का हम स्केल ले रहे हैं और वेटेज क्या है, हाई है, मॉडरेट है या लो है. एग्जाम्पल के लिए जो ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं उनका अगर हम स्केल लें, आपको समझाने के लिए मैं बताती हूँ कि अगर स्केल ले रहे हैं लेवल ऑफ डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग द ऑनलाइन क्लासेस, सो द वेट कुड बी 3-1. इट कुड बी हाई, यानी कि आप बहुत परेशान हैं. इट कुड बी मॉडरेट, कि हाँ ठीक ठीक है, समटाइम्स इट्स ओके, समटाइम्स इट्स नॉट. एंड लेवल ऑफ डिफिकल्टी जिनका बहुत अच्छा नेटवर्क आ रहा है उनके लिए इट्स लो. सो द स्केल इज देयर एंड द वेट इज ऑल्सो देयर. उसके तो 3-पॉइंट स्केल था. तो अब 5-पॉइंट स्केल में क्या होगा? 5-पॉइंट स्केल में होगा, स्केल में हम फ्रीक्वेंसी, डिपेंडेंस एंड डिग्री लेंगे. 4-3-2-1-0. तो ये 5 हो गए इसके अंदर, 1-2-3-4-5. तो 4-3-2-1-0, दीज आर द 5 वेट. इसको बोलते हैं 5 पॉइंट स्केल, क्योंकि इस स्केल में हमने 5 पॉइंट्स लिए हैं. पहले वाले हमने क्या लिए थे, 3 लिए थे, 1-2-3. सो इट वॉज 3 पॉइंट स्केल. नाउ दिस इज 5 पॉइंट स्केल. तो फ्रीक्वेंसी में फ्रीक्वेंटली, often, sometimes, rarely और never. मान लीजिए क्वेश्चन है कि क्या आपको ऑनलाइन क्लासेस में डिफिकल्टी आती है, तो उसका स्केल क्या है? फ्रीक्वेंटली 4 नंबर, हाँ मुझे हमेशा आती है. नंबर 3 कभी कभी आती है. 2 बिल्कुल कभी कभी आती है, हमें ऑफन नहीं आती. फ्रीक्वेंटली मतलब बार बार आती है. तो बार बार आना, ऑफन हमेशा आती है, समटाइम्स कभी आती है, रेयरली बहुत ही कम आती है, और नेवर मतलब कभी भी नहीं आती. तो यू कैन इन द 5-पॉइंट स्केल यू कैन मार्क योर ओपिनियन. देन डिपेंडेंस कितनी है? सोली, मोस्ट ऑफ द टाइम, ऑफन, सम एक्सटेंट, नॉट एट ऑल.
अगेन डिपेंडेंस मीन्स एग्जाम्पल के लिए ऑनलाइन क्लासेस की डिपेंडेंस पढ़ने के लिए क्या सोली क्या सिर्फ आप इसी पर निर्भर करते हैं? नंबर चार, क्या आप ज्यादा टाइम यूज कर इस पर निर्भर हैं? नंबर तीन, ऑफन हमेशा सम एक्सटेंट एक नॉट एट ऑल जीरो। तो आप जैसे मान लीजिए मैं आप लोगों का सर्वे करूं एंड आई गिव यू दिस 5 पॉइंट स्केल, सो सम पीपल वुड से नंबर टू, नंबर वन, नंबर जीरो। ओके, नाउ थर्ड आगे डिग्री, वेरी यूजफुल, यूजफुल, सेटिस्फैक्ट्री, लिटिल यूज, नो यूज। क्या ऑनलाइन क्लासेस का फोर्थ स्केल है या थ्री है या टू है या वन है या जीरो? सो दिस इज द वे टू हैव द 5 पॉइंट स्केल। एक और भी एग्जाम्पल दिया हुआ है उसी के अंदर ही, एडिक्वेसी, एक्सलेंट, वेरी एडिक्वेट, एडिक्वेट, इनएडिक्वेट एंड पुअर। तो ये स्केल है, स्केल में आपको रैंक ऑर्डर पता चलता है कि अनदर रेटिंग स्केल यूज इन द क्वेश्चनियर इज रैंक ऑर्डर स्केल, रैंकिंग पता चलती है, चार है, तीन है, दो है या एक है। इट इज अ सिंपल एंड मोस्ट यूजफुल फॉर्म ऑफ स्केल, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट यू शुड नो बिकॉज सारे रिसर्च मेथड में ही यूज होता है एंड दिस मेथड इज फार मोर इकोनॉमिकल इन टाइम एंड एफर्ट ऑन द पार्ट ऑफ रेस्पॉन्डेंट एज वेल एज इन्वेस्टिगेटर्स, क्योंकि उनको बहुत समय नहीं बिताना पड़ता, दे विल जस्ट पुट इट इन 4, 3, 2, 1, दे विल जस्ट राइट इन दैट। तो जो आप क्वेश्चन बना रहे हैं आपको भी इजी रहेगा एंड द रेस्पॉन्डेंट वुड ऑल्सो रिस्पॉन्ड। ऑल राइट, नाउ आफ्टर दैट आपके कुछ मेथड्स भी उसमें आएंगे, रैंक ऑर्डर स्केल में मेथड्स आएंगे एंड ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंसेस भी आए, उसमें भी आपको टिक मार्क करना है और लिखना है। अब प्रिकॉशंस क्या हैं, यानी कि आपको क्या चीजें ध्यान रखनी है। एनी क्वेश्चन यहाँ तक? ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंसेस में टिक मार्क करना है कि लिखना है, रैंकिंग देना है? रैंकिंग, रैंकिंग, वो रैंकिंग का ही है, 1, 2, 3, 4 जो स्केल दिया हुआ है यहाँ पर, आपको स्केल दिया है इसमें, इसमें आपको रैंकिंग करना है बिकॉज दिस इज अ 5 स्केल एंड अदर वर्ड 3 पॉइंट स्केल, यू जस्ट हैव टू रैंक, यू डोंट हैव टू राइट बिकॉज द नंबर्स हैव ऑलरेडी बीइंग गिवन। ओके, ओके, नाउ व्हाट आर द प्रिकॉशंस, प्रिकॉशंस मीन्स हमें क्या ध्यान रखना है। तो करते हुए हमें ध्यान रखना है कि बहुत ज्यादा हमारे शब्द ना हो, वी शुड नॉट यूज स्लैंग एंड वी शुड नॉट यूज द एब्रीविएशन। यू नो व्हाट इज एब्रीविएशन? एब्रीविएशन इज अ शॉर्ट फॉर्म, लाइक फॉर एग्जांपल LIS इज अ शॉर्ट फॉर्म। हम लोग समझते हैं, हमें पता है लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन साइंस, लेकिन जो लोग लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन साइंस के स्टूडेंट नहीं है या जो प्रोफेशनल नहीं है, दे डू नॉट अंडरस्टैंड। तो इसीलिए हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम क्वेश्चनियर मेथड कर रहे हैं, इट इज एन आर्ट, तो हम उसमें एब्रीविएशंस को यूज ना करें और किसी तरीके के ऐसे क्वेश्चंस ना डालें जो कंफ्यूजन पैदा करते हों। इसके अलावा यूज ऑफ इमोशनल लैंग्वेज इज नॉट रिकमेंडेड, नेचुरल लैंग्वेज आपको यूज करनी है और क्वेश्चन शुड बी वेरी क्लियर, वेरी स्पेसिफिक, इट शुड नॉट हैव टू टाइप ऑफ क्वेश्चंस इन वन, इट शुड बी वेरी क्लियर क्वेश्चन। लीडिंग और लोडिंग क्वेश्चन मस्ट बी अवॉइडेड, यानी कि जो क्वेश्चन लीड कर रहे हैं आगे तक भेज रहे हैं कि उसके बाद दूसरा क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा, वो हमें नहीं करने हैं। वन टू वन क्वेश्चन करने, येस नो, लाइक नॉट लाइक, इस तरीके के। एंड द कैपेसिटी ऑफ द रिस्पॉन्डेंट शुड ऑलवेज केप्ट इन माइंड वाइल फ्रेमिंग द क्वेश्चन, कि आपके जो रिस्पॉन्डेंट्स हैं वेदर दे विल बी एबल टू आंसर दोज क्वेश्चंस और नॉट, वेदर दे टेक टाइम टू आंसर योर क्वेश्चंस, वेदर द क्वेश्चनियर दैट यू हैव गिवन इज टू हाई, टू लेंथी और नॉट, ओके, वेदर द क्वेश्चंस आर क्लियर और नॉट, दिस यू हैव टू टेक केयर इन योर माइंड। एंड क्वेश्चंस अबाउट हाइपोथेटिकल सिचुएशंस नीड नॉट टू बी आस्क्ड। हाइपोथेटिकल क्या हुए? इसको आप सिर्फ सोच रहे हैं कि ये होगा, जिसका कोई आंसर ना निकले, अभी वो क्वेश्चंस आपको नहीं पूछने। देन क्वेश्चंस अबाउट फ्यूचर इंटेंशंस, वो भी आपको नहीं पूछने। नो क्वेश्चन शुड हैव डबल नेगेटिव, नेगेटिव्स आपको नहीं पूछने हैं।
एंड देन ओवरलैपिंग और अनबैलेंस रिस्पॉन्स ऑप्शंस नीड टू बी अवॉइडेड. ये सब चीजें आपको अवॉइड करनी है. क्या हमें करना चाहिए? टू एनालाइज केयरफुली एंड अंडरस्टैंड देयर रिसर्च प्रॉब्लम, टू स्टेट देयर क्वेश्चंस क्लियरली. जब हम जो हमने इन्वेस्टिगेशन की है, तो एज अ प्रोफेशन, जैसे आप सब लोग प्रोफेशनली ज्वाइन, आपने बीलिप का कोर्स किया है, तो यू शुड बी सेंसिटिव इनफ एंड यू शुड बी सीरियस इनफ दैट हाउ टू प्रिपेयर दिस. सो योर क्वेश्चन शुड बी वेरी वेरी क्लियर. And the objective of the questionnaire and the nature of added needed data must be made clear. आपको respondent के background ability की, वो लोग जिनसे आप questions पूछ रहे हैं, are they up to that education background? Are they, would they be having the internet facility if you are sending it through mail? And whether they have the knowledge of the subject, this is also important. ठीक है? तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं. और बायस आपको नहीं होना, ऐसे क्वेश्चंस नहीं होने जिसका आपको खुद ही आंसर नहीं पता. सो दीज आर द फ्यू थिंग्स दैट यू शुड नीड टू बी कॉशियस इनफ. उसके बाद आपका आता है प्रेजेंटिंग ऑफ क्वेश्चनियर. क्वेश्चनियर को प्रेजेंट कैसे करना है? आप सर्वे मेथड में हाँ मैम, नो क्वेश्चन शुड हैव डबल मीनिंग, डबल नेगेटिव. ये थोड़ा इट इज नॉट क्लियर फॉर मी मैम. जैसे मैंने नेगेटिव तो आपको बताया था ना पहले, अर्लियर आई टोल्ड यू नो व्हाट आर द नेगेटिव नेगेटिव क्वेश्चंस. तो नेगेटिव क्वेश्चंस ऐसे ना हो कि नहीं हमें पसंद नहीं है तो नहीं पसंद आएगा. काइंड ऑफ नेगेटिविटी वाले क्वेश्चंस आप अवॉइड करें, बिकॉज यू आर कंडक्टिंग अ सर्वे मेथड, क्वेश्चनर मेथड, सो इट शुड बी अवॉइडेड. और जितने भी क्वेश्चंस आप लिख रहे हैं, शुड बी प्री टेस्टेड बिफोर पुटिंग इट इनटू एक्चुअल यूज. क्योंकि जब भी आप क्वेश्चनर प्रिपेयर करेंगे, चेक इट योरसेल्फ बिफोर डिस्ट्रीब्यूटिंग इट थ्रू मेल और थ्रू द पर्सनल कॉन्टेक्ट और थ्रू द यू नो डिस्ट्रीब्यूटिंग इट पर्सन टू पर्सन. आपको खुद चेक करना होगा, प्री टेस्ट करने होंगे क्वेश्चनियर के. एंड इन दिस मेथड द सिंपल फर्स्ट फिल अप द क्वेश्चंस. ओवरलैपिंग कैटेगरीज, जैसे बार बार एक ही चीज को रिपीट, वो चीज ना हो, ये भी आपको ध्यान रखना है. एंड द प्रोसेस जनरली इन्वॉल्व ड्राफ्टिंग द क्वेश्चनियर एंड डिस्कसिंग इट विद कलीग्स. कलीग्स मतलब जितने आपके दोस्त वगैरह हैं, साथ में काम करने वाले हैं, उनसे आप डिस्कशन के बाद ही सर्कुलेट करें. लाइक फॉर एग्जाम्पल, इफ वी गेट सो मच थिंग्स ऑन द व्हाट्सएप, व्हाट वी डू, वी जस्ट फॉरवर्ड इट. सो सेम थिंग में यहाँ पर ये है कि आपको सिर्फ भेजना नहीं है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड डिस्कस एंड चेक इट बिफोर सर्कुलेटिंग. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ऑल राइट. एंड उसके अलावा क्या है कि अगर सम कुछ इफ सम डिफिकल्टीज क्रॉप्ड अप, कुछ डिफिकल्टी आती है तो यूजली आ जाती है, तो यू शुड प्रैक्टिस कि हमें इनको, इन चीजों से हमें कैसे निकलना है. और एक्चुअल पॉपुलेशन जिनके लिए हमने टारगेट किया है, उन्हीं पर ही हम वो क्वेश्चनियर्स दें. मान लीजिए इफ इट इज फॉर एग्जाम्पल, इफ इट इज समथिंग रिलेटेड टू लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस, then the questionnaire should be to that population only, to the selected sample population only of 30, 50, 100, 200 library professionals. या अगर आपने students के लिए कोई questionnaire prepare किया है, so it should be for the students only. Okay, so actual population to whom you are targeting is required. Then it comes the distribution of questionnaire. इन पर्सन भी आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो. ऑलराइट. लाइक द स्टूडेंट्स ऑफ बीएलआई, दे कैन डिस्ट्रीब्यूट द क्वेश्चन इन पर्सन लाइक वी पीपल ऑल डू. एंड इफ यू आर, वी आर अ रिसर्चर, देन इज करविंग टू यूज द पैटर्न ऑफ अ पर्टिकुलर लाइब्रेरी. मान लीजिए आप दिल्ली यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी के बारे में कोई सर्वे करना चाह रहे हैं, या किसी कॉलेज के बारे में सर्वे करना चाह रहे हैं, तो if you are present there, then you can in person also give the questionnaire and you can distribute this. And questionnaire can be sent by post also to the target population with self-address envelope. Mein dal kar bhi bhej sakte hain, prepaid bhi bhej sakte hain.
देन मेल क्वेश्चनर शुड ऑल्सो अकम्पनिंग अ कवरिंग लेटर, ये मैंने आपको पहले भी बताया था. सो कवरिंग लेटर शुड बी देयर एंड इन ऑर्डर टू डिलीवर द क्वेश्चनर टू द रिस्पॉन्डेंट इन पर्सन अ नंबर ऑफ विजिट हैव टू बी मेड. आजकल क्या करते हैं पीपल, दे इधर मेल इट और थ्रू द व्हाट्सएप ग्रुप दे जस्ट पुट इट दैट यू नो दिस क्वेश्चनर नीड्स टू बी फिल्ड अप. तो काफी लोग रिस्पॉन्स नहीं देते. तो ये तो एक ट्रेंड चल गया है बिकॉज इन द लॉकडाउन टाउन टाइम ऑल्सो द पीपल यू नो जस्ट फॉरवर्ड इट इट और इधर इन द व्हाट्सएप ग्रुप द क्वेश्चनियर और थ्रू द मेल इंस्टेड ऑफ विजिटिंग पर्सनली एंड गेटिंग द एग्जैक्ट यू नो आंसर. उसमें क्या होता है समटाइम्स प्रॉब्लम ये हो जाती है कि पहले की रिसर्च और अब की रिसर्च में बहुत फर्क आ गया है. पहले इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू डू इट, नाउ इट इज स्लाइटली easier to do because एक तो काफी सारी चीजें, we all know that everything is available on the net and apart from that it's not difficult to reach to the person through the internet and through the mails and through the you know social media. But पहले था कि face to face जाके ही questionnaires को fill up करके collect कराया जाता था. But these are the different methods and in order to deliver the questionnaire to the respondent चाहे आप in person जाएं, a number of visits had to be made and a place of work or study to the libraries. Like I, when I did the research, I visited many libraries and many institutions to get my research done and got the you know personally I had to visit and I had to get the questionnaire filled up. So it all depends. And as it is not possible to contact each of the respondents, sometimes लोग नहीं मिलते हैं या नहीं पहुंच पाते हैं, तो वी कैन ऑल्सो यूज दी प्रायर परमिशन ऑफ द लाइब्रेरी नो अथॉरिटी. ठीक है, उसके अलावा हम थ्रू मेल भी कर सकते हैं. इट्स वेरी कॉमन, जस्ट अ क्विक वे एंड देन वी कैन डिस्ट्रीब्यूट टू मैनी नो. सीसी करके भेज दीजिए, कार्बन कॉपी सीसी करके यू कैन जस्ट सी और यू कैन जस्ट राइट द ईमेल आईडीज ऑफ द people and then you can send it. So it's very easy. So through person and through email and other is web questionnaire. Web questionnaire mein kya hoga? Through the web, world wide web se bhi aap kar sakte hain. This is another method of distribution collection of questionnaire where the population is widespread. So usme kaafi logon ko ek saath information ja sakti hai. And whosoever comes under the purview of the survey can fill up the questionnaire and submit it. Like in you know different social media platforms, lot of questionnaires are available and anybody can fill up those questionnaires without making the knowledge of the person who want the answer. Anybody can fill. So उससे क्या होगा, different लोगों के different answers the person can get, responses can get. For example, if the survey is on the use of search engines. सर्च इंजन तो आपको सबको पता ही होगा, ढूंढना कैसे ढूंढते हैं नेट पर. तो इस टाइप से कुछ क्वेश्चन है एंड किसी लाइब्रेरी का, तो इट इज ओपन टू ऑल एंड कोई भी इसमें आंसर कर सकता है. सो इट कैन बी ओपन एंडेड क्वेश्चन और कैन बी क्लोज एंडेड क्वेश्चन. ओके, और क्योंकि एक माउस क्लिक ही करना होता है, और उसमें जैसे भी एक स्क्रीन शॉट ये भी है, आप देख रहे हैं कि इसमें डू यू हैव दिस कैटेगरी, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं डू यू हैव अ यू नो प्राइमरी केयर और रेगुलर फिजिशियन और समथिंग. तो आप जस्ट उसको अपने क्लिक किया माउस से एंड यू जस्ट फटाफट से आपको क्वेश्चन फिल हो गया एंड देन थ्रू मेल यू कैन सेंड दैट. मीन्स यू डोंट हैव टू वेट फॉर समबडी एंड यू नो जस्ट थ्रू द मेल इटसेल्फ यू कैन click on the answer and then you can send it and within few seconds it will reach to the person who is collecting the questionnaire. All right, so it is very easy. Aapko sirf questions theek se frame karne hain so that the answer should be exact and clear. What do you want? Then this is अपार्ट फ्रॉम दिस, उसके अलावा आपके इसमें है कि डिजाइनिंग ऑफ वेब बेस्ड क्वेश्चंस क्या है, ये भी आप लिख सकते हो. वेब के थ्रू भी क्वेश्चंस आप कर सकते हो एंड देन व्हाट आर द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ वेब बेस्ड क्वेश्चंस. मैं आपको जो वन टू वन पॉइंट बता रही हूँ आप उसको नोट कर लीजिए. दिस इज थिंक थ्रू द वेब ओनली, ये जो मैंने आपको दिखाया है इट इज थ्रू द वेब ओनली.
बट इसमें क्या करना है कि आपको अट्रैक्टिव तरीके से बनाना है एंड इट इज एडवाइजेबल टू यूज क्लियर एंड स्पेसिफिक वर्डिंग फॉर द क्वेश्चन. जैसे ये आप ये देख रहे हो कि इसमें अलग अलग क्वेश्चन है, इट शुड बी डिजाइन इन सच अ वे, जैसे पॉइंट दिए हैं, बुलेट्स दिए हैं, ये सब चीजें आपको चेक करना है इसके अंदर. ये सब चीजें हैं, इट शुड बी अट्रैक्टिव एंड लेंथ ऑल्सो शुड बी रिस्ट्रिक्टेड टू अचीव द हाई रिस्पॉन्स रेट. जैसे हमने क्वेश्चन या सर्वे में बताया था कि बहुत लेंथी नहीं होना चाहिए. इन सेम वे अगर हम वेबसाइट के थ्रू दे रहे हैं देन ऑल्सो इट शुड बी रिस्ट्रिक्टेड टू शुड बी द लेंथ शुड बी रिस्ट्रिक्टेड एंड ओनली दोज क्वेश्चन शुड बी इंक्लूडेड विच आर इम्पोर्टेंट एंड मीनिंगफुल टू द रिसर्च. ऐसे नहीं कि आप कुछ भी डाल दें, वो आपको इतना लाभ नहीं देगी. अब टोटल में फाइनल क्या है कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं. जैसे आप लोग रिसर्च करेंगे तो रिसर्चर्स गेट आंसर्स फ्रॉम अ लार्ज वाइड स्प्रेड पॉपुलेशन. ये समझ में आया? इफ यू आर डूइंग इट थ्रू द वेब थ्रू द ईमेल आपने डाल दिया है तो लार्ज वाइड स्प्रेड पॉपुलेशन विल आंसर यू, मतलब कोई भी आंसर कर सकता है. और उससे क्या होगा, विद दिस साइज ऑफ पॉपुलेशन ओल्ड डेटा एनालिसिस मेथड मे नॉट बी सुटेबल. इट इज फॉर द लार्जर टारगेट पॉपुलेशन टू इट्स फिल एंड सबमिट. मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर पुटिंग ऑन द वेब एंड इट्स ओपन फॉर एवरीवन, नाउ द स्टूडेंट ऑफ एनी कोर्स कैन ऑल्सो गिव द आंसर, इवन द पास आउट स्टूडेंट कैन ऑल्सो गिव द आंसर, इवन द faculty can also give the answer. So the target audience is a must for you to know. It should be restricted and it should not be too lengthy. For example, if a respondent file a wrong question, maan lijiye question theek se nahi likha aur defined range ke bahar likha hai, to aapko theek se idea nahi milega ki this is the correct one because the answer given by the respondent is wrong. ऑलराइट, तो उसमें कुछ गलतियां हो भी सकती हैं. तो ये डिसएडवांटेज है. अगर आप पर्सनली जाके बात करते हैं लिखते हैं तो यू विल गेट अ राइट आंसर, बट कंप्यूटर में करते हुए कई बार मिस्टेक हो सकती हैं. एंड द डेटा रिसीव फ्रॉम द वेब दिस क्वेश्चन इज ऑटोमेटिकली वैलिडेटेड. मैं जो आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ द एग्जाम्पल इज कि ऑटोमेटिकली मैंने वेब बेस्ड क्वेश्चनियर का मैं आपको बता रही थी. उसमें क्या होता है, लाइक इफ योर सिबलिंग्स आर देयर, योर ब्रदर सिस्टर दे आर इन द स्कूल एंड यू नो किसी बच्चे के 35 नंबर आते हैं 40 में से, किसी के 38 आते हैं, किसी के 40 ही आते हैं, बट व्हाट हैपेंस कि उनके ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिक रिस्पॉन्सेज ऑलरेडी सॉफ्टवेयर में फीड होती हैं. तो अगर आप वेब बेस्ड कुछ भी डाल रहे हैं सो अगर आपने कोई कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर या कुछ इस टाइप की वर्डिंग्स यूज कर ली है तो आपका आंसर रॉन्ग हो जाता है. बट अगर आप फिजिकली आप रिटन एग्जाम में देंगे तो टीचर उसको चेक करती है, वो उसको सही करती है. फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए वेयर इज ताजमहल लोकेटेड, ठीक है, कुछ बच्चे उसका आंसर देते हैं इंडिया, कुछ बच्चे देते हैं आगरा, कुछ बच्चे देते हैं आगरा इन इंडिया. तो आंसर्स आर करेक्ट बट उनके रिस्पॉन्सेज ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर में फीड होने से जो सॉफ्टवेयर में फीड आंसर होगा उसी को वो करेक्ट लेंगे और बाकी बच्चों का जीरो आंसर आएगा. हालांकि बच्चों ने सभी ने आंसर तो करेक्ट ही दिया है बिकॉज द क्वेश्चन वॉज वेयर इज ताजमहल लोकेटेड, तो इन इंडिया इज ऑल्सो करेक्ट, इन आगरा इट इज ऑल्सो करेक्ट, इन आगरा इन इंडिया इज ऑल्सो करेक्ट. बट कहने का मेरा मतलब ये है कि ऑटोमेटिकली जब फीड आंसर होगा तो इट कैन बी इनवैलिड बिकॉज इट इज अ वेब बेस्ड. और फिजिकल में क्या है, फिजिकल में टीचर अंडरस्टैंड दैट दिस इज द स्टूडेंट द रिस्पोंडेंट हु हैव आंसर्ड इज करेक्ट. सो दिस इज द वे. ऑलराइट, मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा बहुत अच्छे तरीके से. यस मैम, क्लियर है. एडवांटेजेस एंड एडवांटेजेस, तो लॉजिकली आप जब समझ जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी कि कैसे हमें, अगर आप मान लीजिए भूल भी जाते हैं कुछ तो आपको क्लास में एग्जाम्पल के साथ समझ के इजी हो जाता है. उसके बाद आपका रिस्पांस रेट आता है. रिस्पांस रेट का क्या मतलब है, सर्वे में रिसर्च में बहुत जरूरी है बिकॉज डिफरेंट टाइप ऑफ सर्वे जो हम करते हैं
उसमें रिस्पॉन्स इज वेरी हाई रेट ऑफ रिस्पॉन्स चाहिए होता है. मान लीजिए आपने 100 लोगों को सर्वे किया तो 50 लोगों ने आंसर किया, या 100 ने किया, या 80 ने किया. एंड द रीजन में इंक्लूड टारगेट पॉपुलेशन, यानी कि जिनको आपने भेजा है, और सेकेंड इज डिफिकल्टी इन अप्रोचिंग द स्कैटर्ड रिस्पॉन्डेंट समटाइम्स, बिकॉज कुछ लोग दिल्ली में हैं, कुछ दिल्ली के बाहर हैं, कुछ अवेलेबल हैं, कुछ नहीं अवेलेबल. सो रिस्पॉन्ड रेट, यानी कि आपको सही आंसर लोगों ने भेजा भी है या नहीं भेजा. एंड थर्ड इज रिस्पॉन्डेंट रिफ्यूज टू आंसर ड्यू टू इग्नोरेंस ऑफ टॉपिक अंडर रिसर्च, या लेंथी क्वेश्चनेयर है, या क्वेश्चनेयर को जो देख रहे हैं उनको ठीक से समझ नहीं आया, या वो अपनी प्रिवेसी अपनी डिटेल नहीं भेजना चाहते. क्योंकि अगर आप क्वेश्चनेयर ऑनलाइन ले रहे हैं तो देन योर फोन नंबर, योर ईमेल आईडी, दैट ऑल वुड बी रिक्वायर्ड. एंड समटाइम पीपल दे डू नॉट वांट टू गेट देयर प्रिवेसी लीक्ड, तो इसलिए भी लोग नहीं देते. तो रिस्पॉन्स रेट का मतलब है कि कितने लोगों ने आपके रिसर्च को आंसर किया, आपके सर्वे को आंसर किया. एग्जाम्पल के लिए COVID-19 जो आजकल चल रहा है, द रिस्पॉन्स रेट वी गेट थ्रू दी यू नो टीवी में भी आपने देखा होगा दैट दीज मेनी पीपल रिस्पॉन्डेड आउट ऑफ दीज, राइट. सो दिस इज द रिस्पॉन्स रेट कि कितना ज्यादा आपने जितना क्वेश्चनियर्स भेजे या क्वेश्चन पूछे हैं, हाउ मेनी पीपल हैव रिस्पॉन्डेड बैक. सो इट इज 100% और 50% और 20% और 80%. ऑल राइट, वट शुड बी द लेंथ ऑफ क्वेश्चनियर, वो डिबेटेबल है. इट कुड बी लॉन्ग एंड देर इज अ बिलीव दैट इट इफ इट इज लेंथी रिस्पॉन्डेंट मे नॉट आंसर. ठीक है, कवरिंग लेटर आपको चाहिए होगा टू एक्सप्लेन द ऑब्जेक्टिव ऑफ द सर्वे. ऑल राइट, एंड देन थर्ड हमारा था ओपन एंडेड क्वेश्चन. ओपन एंडेड क्वेश्चन कैसे होते हैं, आर दोज क्वेश्चन वेयर द रिस्पॉन्डेंट गिव आंसर टू इन देयर ओन लैंग्वेज. क्लियर है, ओपन एंडेड आर द आंसर वेयर द रिस्पॉन्डेंट गिव आंसर टू देयर ओन लैंग्वेज एंड दे फ्रीली एक्सप्रेस देयर व्यूज एंड आंसर. और रेटिंग स्केल में क्या होगा, क्लोज एंडेड में क्या होगा, क्लोज एंडेड क्वेश्चन आर स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चन. एवरी क्वेश्चन हैज अ नंबर ऑफ ऑल्टरनेटिव आंसर, मतलब येस नो सही है गलत है, इस तरीके के आंसर क्लोज एंडेड में होंगे, यानी कि उसके बाद आपको कुछ आंसर नहीं देना. उनमें से रिस्पॉन्डेंट को सिर्फ एक ही आंसर को सिलेक्ट करना होता है. एंड दीज क्वेश्चन आर ऑल्सो कॉल्ड प्री कोडेड क्वेश्चन. प्री कोडेड मीन्स ए बी सी डी. प्री कोडेड हो गया, आपको सिर्फ येस और नो या टिक मार्क लगाना है. तो दीज आर द क्लोज एंडेड. एंड देन रेटिंग स्केल आपको बताया, रेटिंग स्केल मेजरिंग टूल है दैट रिक्वायर्स द ऑब्जर्वर टू असाइन द रेटेड ऑब्जेक्ट कैटेगरी टू जो हमने असाइनमेंट दिया है. रेटिंग स्केल 1, 2, 3, 4 का रेटिंग. देन प्री टेस्टिंग जरूरी है विद द कलीग जब आप क्वेश्चनेयर दें. सो इट इज एसेंशियल एज इट अलर्ट द रिसर्चर टू द वीकनेस एंड ट्रबल पॉइंट. आप पूछ लेंगे तो आपके कलीग्स, आपके फ्रेंड्स आपको बताएंगे कि क्वेश्चनर में ये गलतियां हैं. सो प्री टेस्टिंग इज रिक्वायर्ड एंड आफ्टर प्री टेस्टिंग द रिसर्चर रिवाइजेज इट एंड कैलकुलेटेड टू द टारगेट पॉपुलेशन. उसके बाद लास्ट वाला हमारा था वेब बेस्ड क्वेश्चनर, जो मैंने अभी लास्ट में आपको बताया. तो वेब बेस्ड क्वेश्चनर क्या है, उसके भी एडवांटेजेस हैं ओवर प्रिंटेड क्वेश्चनर. प्रिंटेड क्वेश्चनर में आपको टाइम लगेगा, आपको जाना पड़ेगा, ये सारी प्रॉब्लम आएंगी. और वेब बेस्ड में जो है वो आपको वेब से ही आप डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे. जैसे कि प्रिंट वाले में आपको डिस्ट्रीब्यूट पर्सनली करना पड़ता था एंड देन रिसीव बैक फ्रॉम द लार्ज वाइड स्प्रेड पॉपुलेशन ऑटोमेटिकली. सो द आंसर्स कैन बी वैलिडेटेड, इट इज इजी, क्विक एंड इनएक्सपेंसिव अगर आप वेब बेस्ड कर रहे हैं. तो दूसरी तरफ जो हमें आज और इसको क्लियर करना है एंड दैट इज योर यूनिट 16, उसको भी आप समझ लें बिकॉज दीज आर ऑल कोरिलेटेड. तो राइटिंग रिपोर्ट्स में आपको क्या करना है, अगर राइटिंग रिपोर्ट्स हैं तो उसकी ऑब्जेक्टिव है, इंट्रोडक्शन है कि आपको रिपोर्ट कैसे तैयार करनी है, इसके एडवांटेजेस एंड लिमिटेशंस ऑफ क्वेश्चनेयर मेथड ये भी इसमें आएगा. रिपोर्ट्स आर नेसेसरी पार्ट ऑफ ऑन द जॉब कम्युनिकेशन. किसी चीज की रिपोर्ट तैयार करना, अगर आप लाइब्रेरी में काम कर रहे हैं एज अ लाइब्रेरियन, वी हैव टू राइट रिपोर्ट ऑफ डिफरेंट काइंड. एंड इफ यू आर सपोज फॉर एग्जाम्पल
आप घर में हैं या कोई लोग आप में से कोई हाउस वाइफ अगर हैं या जो जॉब नहीं करते हैं एंड इफ दे हैव टू राइट अ रिपोर्ट ऑन समथिंग रिलेटेड टू द हाउस ओनली सो यू विल प्रिपेयर अ रिपोर्ट सेम काइंड ऑफ रिपोर्ट ऑन द जॉब कम्युनिकेशन का है. रिपोर्ट में भी शॉर्ट रिपोर्ट भी हो सकती है इन फॉर्म ऑफ अ मीमो और अ लेटर और अ लॉन्गर रिपोर्ट ये भी हो सकती है. और समटाइम्स दीज रिपोर्ट आर सबमिटेड विद इन द ऑर्गेनाइजेशन और कई बार ये रिपोर्ट जो है अपने सीनियर को भी भेजी जाती हैं. रिपोर्ट का मतलब टोटल आपका अनुभव आपको आप लिख सकते हैं कि आप कन्वे करते हैं जिस हिसाब से अपना. तो रिपोर्ट क्या हो गया कि रेफर टू हंड्रेड्स ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिटन कम्युनिकेशन. रिपोर्ट कैन बी सिंपली डिफाइंड एज एन ऑर्गेनाइज प्रेजेंटेशन ऑफ इंफॉर्मेशन. लाइब्रेरी में है तो लाइब्रेरी में कहाँ पर क्या चीज खराब है क्या सही है कितने लोग आए कितने लोग पढ़ने नहीं आए रिपोर्ट उस चीज के बारे में भी हो सकती है. और फॉर एग्जाम्पल यू हैव टू राइट एन अप्रेजल रिपोर्ट ऑफ अ जूनियर प्रोग्रेस. ये आपको पता होगा शायद अप्रेजल रिपोर्ट क्या होती है जो लोग जॉब करते हैं तो उसके बारे में बताना. मान लीजिए आपके फ्रेंड सर्कल में मैं रिपोर्ट चाह रही हूँ कि एबीसी कोई भी अगर है उसकी रिपोर्ट मुझे दो तो आप उसके बारे में बताएंगे कि ही और शी इज रीडिंग प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जाम या ही इज नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड टू ज्वाइन द कोर्स और वट एवर. तो मैंने जस्ट आपको एग्जाम्पल दिया है तो उससे प्रोग्रेस आपको बतानी होगी रिपोर्ट में और रिकमेंडेशंस भी उसमें होंगे. और उसके अलावा रिपोर्ट के अंदर जो आपको फील हो रहा है जब आप उस इंसान के साथ हैं या उस ऑर्गेनाइजेशन में हैं सो व्हाट यू फील अबाउट व्हाट आर द लैक्यूनास व्हाट आर द यू नो गुड थिंग्स व्हाट आर द बैड थिंग्स दैट यू हैव टू राइट इन अ रिपोर्ट. रिपोर्ट कैन बी क्लासिफाइड इन मैनी वेज बाय देयर कंटेंट. फिजिबिलिटी रिपोर्ट सर्वे रिपोर्ट ये भी हो सकता है. बाय देयर फंक्शन यानी कि इंफॉर्मेशनल एनालिटिकल रिकमेंडरी रिपोर्ट. रिकमेंडेटरी रिपोर्ट क्या होगा दैट आई रिकमेंड अभिलाषा विनय और somebody else. I'm just saying the name. I recommend that these student, these person should be given employment in this organization. तो मैं recommend कर रही हूँ है ना मतलब मैं उनके लिए सिफारिश कर रही हूँ तो recommendatory report भी है. And by their format also जैसे memo report है letter report formal report informal report these are all parts of report. एंड टाइम से क्या होगा पीरियोडिक रिपोर्ट यानी कि तीन महीना में रिपोर्ट देना है एक साल में देनी है तो ये टाइम से रिलेटेड है. पीरियोडिक रिपोर्ट है प्रोग्रेस रिपोर्ट फाइनल रिपोर्ट एंड सो ऑन. तो ये डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स हैं टू राइट अ रिपोर्ट. एंड फॉर द पर्पज ऑफ लर्निंग रिपोर्ट राइटिंग द मोस्ट यूजफुल पैरामीटर इज अ वेरी सिंपल वन लेंथ. कितनी बड़ी आप रिपोर्ट लिख रहे हैं या छोटी रिपोर्ट लिख रहे हैं 10 पेजेस की लिख रहे हैं 12 पेजेस की या 2 पेजेस की. तो नंबर ऑफ फीचर्स आर इन्वॉल्व्ड इन राइटिंग अ रिपोर्ट. फॉर एग्जांपल रॉन्ग रिपोर्ट्स आर ऑलवेज रिटन एंड प्रेजेंटेड इन अ फॉर्मल स्टाइल. शॉर्ट रिपोर्ट्स आर फॉर्मल इनफॉर्मल मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ तो मैं रिपीट नहीं करूंगी अब. और शॉर्ट रिपोर्ट्स आर मच मोर इनफॉर्मल. सिमिलरली लॉन्ग रिपोर्ट्स आर ऑलवेज प्रेजेंटेड इन अ मैन्युस्क्रिप्ट फॉर्मेट. मैन्युस्क्रिप्ट क्या होता है you know what is manuscript yes or no yes ma'am handwritten yes ma'am handwritten ho gaya to wo jo aapko report hai that is in the manuscript format whereas short report and mostly sent in a memo or letter format. usko aap type karenge aur fatafat se jahan aapko bhejna hai wahan par aap bhej denge. all right so this is about the report and the most official reports are short. जो ऑफिशियल रिपोर्ट्स होती हैं वो शॉर्ट होती हैं एज दे शुड बी एंड दैट इज दे नेवर एक्सीड अ फ्यू पेजेस. बहुत ज्यादा पेजेस नहीं होते. एंड देन उसके बाद एक्यूरेसी आपकी बहुत जरूरी है जब आप रिपोर्ट लिख रहे हैं तो दिस इज अ सेकेंड एस्पेक्ट. एक्यूरेट होना चाहिए लाइक टेलिंग इट एज इट इज. जो है वही है दिस इज एक्यूरेसी. जो है वही है
टेलिंग इट ऑल, सब कुछ उस रिपोर्ट में आ जाएगा विद एक्यूरेट टू द पॉइंट, टेलिंग इट कंक्रीटली क्रिस्प और बिल्कुल सही रिपोर्ट. ठीक है, ये चीजें एक्यूरेसी में आ जाएंगी. देन उसके बाद फॉर्मेट, फॉर्मेट क्या होगा कि आपका राइट फॉर्मेट रिपोर्ट में होना चाहिए, सही तरीका होना चाहिए. उसके लिए जो स्टाइल है वो आपको यूज करना होगा कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उसमें एविडेंस कौन कौन से हम रिपोर्ट में डालें वो आपको जरूरी होंगे लिखने. कि एविडेंस मतलब कि आपको सॉलिड एविडेंस देने होंगे, डोंट बेस योर एनालिसिस ऑन फिल्मसी एविडेंस. प्रैक्टिकली आपको एविडेंस देने होंगे. डू नॉट मेक अ रिकमेंडेशन बेस्ड ऑन अ सिंगल पीस ऑफ एविडेंस, कलेक्ट सॉलिड एंड फ्रूटफुल सपोर्ट फॉर योर एनालिसिस. है ना, कि ऐसे सोच के मतलब आप रिपोर्ट नहीं लगा बना सकते कि आप थोड़ा सा किसी को आप प्रभावित हैं आप किसी से, तो आपने उसकी अच्छी रिपोर्ट बना दी, नहीं तो सही अच्छी रिपोर्ट नहीं बनाई. सो यू हैव टू बी वेरी लॉजिकल एंड वेरी प्रैक्टिकल व्हेन यू राइट अ रिपोर्ट. एंड रिकमेंडेशंस करते हुए भी ये आप चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि जब अगर रिकमेंडेशंस कर रहे हैं किसी भी चीज, किसी भी रिपोर्ट के लिए, तो यू शुड योरसेल्फ बी वेरी क्लियर.